अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि हमें जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिले। अरे वो तो लेकिन सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन कहाँ है? ओह सॉरी गलती से मिस्टेक हो गई, ये रहा। दोस्तों हमारे YouTube पेज पे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे हर वीडियोस की सूचना मिल सके। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں آپ کا ہوسٹ آدھر جمشید خان افریدی اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر امید کرتا ہوں فرینڈ آپ سب ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سے ہوں گے بہت ٹائم کے بعد آپ جو ہے نا ٹیوٹوریل بنا رہا ہوں کیونکہ میرا خود جو ہے نا مصروفیت بہت زیادہ تھی اس وجہ سے میرا جو ٹیوٹوریل تھے وہ لیٹ ہو گئے ٹھیک ہے تو کیونکہ میں خود پلیکس سے کام کرتا ہوں اور مجھے خود بہت سے کام ہوتے اسی وجہ سے میں نے بولا چلو آپ کے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالے ٹھیک ہے تو آج ہم ایک جو ہے نا ڈاکٹر یاسمین راشد کی جو فلیکس بینر ہے آج ہم ڈیزائن کرنا سیکھیں گے ٹھیک ہے تو سب سے پہلے میرے پاس ایک یہ پکچر پڑی ہوئی ہے اس طرح سیم ٹو سیم ہم اس طرح ایک ڈیزائن بنائیں گے ٹھیک ہے سب سے پہلے یہاں سے ہم لیں گے ریکٹینگولر ٹول جو کہ تقریباً ریکٹینگولر لیں گے یہاں سے یہاں تک ٹھیک ہے یہ ہو گیا اس کے بعد اس کو ہم سائڈ پہ کر لیتے ہیں ہم ابھی اس پہ کام کریں گے ٹھیک ہے سب سے پہلے اس کو جو کہ یہ کلر ہے اس کا جو کوڈ ہے آپ کو نظر آئے گا ٹھیک ہے یہاں سے بھی یہاں سے یہ جو ہے نا یہ تو سب سے پہلے اس کو ہم جو ہے نا یہ کلر دیں گے کلر دینے کے بعد اب ہم جو ہے نا اس میں ایک اور چیز ایڈ کریں گے جو کہ یہ لائن ہے ٹھیک ہے تو یہاں سے تقریباً یہاں سے یہاں تک ہم لائن ڈرا کریں گے ٹھیک ہے تھوڑا سا بڑا کر لیں گے ٹھیک ہے یہ ہو گیا اور اس کے بعد اس کو ہم سائڈ پہ کر لیتے ہیں اس میں جو ہے نا ہم ایک پکچر ڈالیں گے ٹھیک ہے جو کہ میں چیک کر لیتا ہوں خام یہ ٹھیک یا یہ ٹھیک رہے گا ٹھیک ہے اس کو یہاں پہ ڈال یہاں سے کھینچ کے یہاں تک کچھ اس طرح ہم اس میں جو ہے نا یہ اس کے اندر ڈالیں گے اس کو اپنے کیا کریں پاور کلپ کر لینا اس کے اندر ڈال دیں ٹھیک ہے یہ ابھی یہاں سے اس کی سیٹ بس اس کی اپنے سیٹنگ کر لینی ہے ٹھیک ہے اور اوکے کر لیں ٹھیک ہے ابھی اس کے آؤٹ لائن ختم کر لیں آؤٹ لائن اس کا ختم ہو گیا ابھی ہم جو ہے نا اس میں کیا بھی اچھا جی ابھی عمران خان صاحب کی جو ہے نا ہم تو وہ این ایک سو پچیس کی جتنے بھی میرے پاس بیٹا پڑا ہوا ہے یہ ٹھیک ہے اس کو ہم لائیں گے اس کے اندر پیسٹ کر ٹھیک ہے پھر اس کو ریس کریں گے ٹھیک ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں اس کو ہم تھوڑا سے چھوٹا کر لیں ٹھیک ہے یہاں پہ سے اور اس کو ہم بڑھا لیتے ہیں ٹھیک ہے
सेम टू सेम इस तरह बना रहे ना, तो बिल्कुल ये फिंगर जो है ना यहाँ पे होने चाहिए। लेके आएंगे यास्मीन राशिद सैबे की एक और तस्वीर है, इसको पहले हम ग्रुप कर लेते हैं। ग्रुप करने के बाद यह जो एक ये तस्वीर इसकी और एक बाद में हम एडजस्ट करेंगे। दोनों को हम छोटा कर लेते हैं, लाइन को खत्म कर लेते हैं। यहाँ पे रख लेते हैं और यह बेड की निशान है, ठीक है, यहाँ पे होनी चाहिए। और एक और लेंगे जो कि यहाँ, ठीक है, यहाँ से मैं लेके आ देता हूँ बैट, ठीक है, ये बैट है, इसको हम छोटा कर लेते हैं और इसको छोटा कर लेते हैं उसको। ठीक है, और उसके बाद इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और उसके बाद मैं फ्लैग लेके आ देता हूँ उसमें, ठीक है, यहाँ पे हम फ्लैग लगाएं को पेज डाउन पेज कुछ इस तरह आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से हम जो है ना यास्मीन साहब जो है ना
इसको पेज अप कर लेता हूँ मैं, ठीक है। ये फ्लैग को मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, कुछ ये इस तरह आएगा। ठीक है, तो बाकी काम हमारा ख़त्म। ये बाकी इसमें हम जो है ना एक और चीज़ रह गया इसमें, पेज और इसमें कुछ और चीज़ें रह गए। अच्छा ये एक और रह गए, ठीक है इसको हम थोड़ा इसको यहाँ पे लगा दें। ठीक है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अभी हम जो है ना यहाँ पे मैंने कुछ लिखाई की है, या इसमें एक और जो है ना मैं एक चीज़ ऐड कर देता हूँ जो कि इसको अनग्रुप ऑब्जेक्ट, इसको जो मीनार है इसको मैं इसको यहाँ पे अभी जो है ना इसमें हम तो यहाँ पे मैंने कुछ लिखाई की है पहले से, तो मैं वो इसमें ऐड करूँगा। ठीक है, यहाँ पे इसको मैं सबको अनग्रुप कर लेता हूँ। ठीक है, पहले इसको मैं कर लेता हूँ। इसको मैं सबको ग्रुप कर लेता हूँ, कंट्रोल जी कर लेना है। और इसको मैं कलर कौन से, तो ये कलर दे देंगे, चलो ये ठीक है। तो आपने F12 दबाना है, F12 दबाने के बाद यहाँ से हम 1.2 इसको ठीक है यहाँ फिल कर दे, और इसको कलर जो है ना वाइट कर दे। ठीक है, वाइट और ओके कर। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से मैं इसको जो है ना थोड़ा सा साइड पे कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ
125, ठीक है, इसको मैं कर लेता हूँ कंट्रोल जी, ठीक है, ठीक है, ये खैर कोई बात नहीं, इसको हम एडजस्ट कर लेंगे, इसको बढ़ा लेते हैं, अच्छा जी, इसको हम कलर रेड देंगे या ग्रीन, ठीक है, F12 दबाने, F12 दबाने के बाद यहाँ से हम वन फॉन्ट इसको भी कर देंगे कलर वाइट, इसको सॉरी यार ठीक है, और यहाँ पे मैं फिर NA 125 पहले कंट्रोल जी कर दे, कंट्रोल जी, F12 कलर ठीक नहीं है इसका, इसका F12 कंट्रोल जी कर लेता हूँ, और इसको यहाँ
ठीक है। और यहाँ पे इसको अपने क्या कर लेना है, इसको हम थोड़ा थोड़ा कंट्रोल जी कर दे इसको, ग्रुप कर कंट्रोल जी करने के बाद यहाँ F12, हमारा जो डिज़ाइन है ये तैयार हो गया, ठीक है। और फ्रेंड इसका जो CDR फाइल है आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएगा, आप आसानी इसको चेंज करके भी बना सकते हैं, ठीक है। और भी इंशाल्लाह में और भी फ्लिक्स आने वाली है, थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और इंशाल्लाह और भी फ्लिक्स मैं बनाऊँगा। तो अभी फ़िलहाल इसको मैं सेव कर लेता हूँ और यहाँ से मैं एक्सप्लोर कर लेता हूँ वन के नाम से, ठीक है, 1 2 फ्रंट, ठीक है। ये थोड़ा सा टाइम देगा, ठीक है, और इसको मैं ओके कर देता हूँ। अभी मैं आपको चेक कर देता हूँ कि हमारा फ्लिक्स कैसा है। ये हमारा जो फ्लिक्स है ये तैयार हो गया फ्रेंड। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आपको आज का जो ट्यूटोरियल वो बहुत पसंद नहीं होगा, और ये जो CDR फाइल आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएंगे, ठीक है। और वो फ्रेंड हमारा जो चैनल है ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर क्या करें। और मिलते हैं नेक्स्ट टूर में, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के लाइक शेयर सब्सक्राइब।